अरे भाई साहब, टाइम क्या हुआ है? 4:30। अरे भाई साहब, अब टाइम क्या हुआ है? 4:30। अरे भाई साहब, अब टाइम क्या हुआ है? भाई साहब 4:30। लेकिन भाई साहब आप बारी बारी टाइम क्यों पूछ रहे हो? अरे भाई साहब, 5 बजे मेरे पापा की ट्रेन आने वाली है, तो मुझे उन्हें लेने जाना है। बैगन। लेकिन भाई साहब मेरी घड़ी तो खराब है।